गले में टॉन्सिल का घरेलू इलाज। गले में खराश, टॉन्सिल या सूजन जैसी समस्याएं दूर करने के लिए घरेलू नुस्खा बेहद कारगर है। इसके लिए 2 चुटकी पिसी हुई हल्दी, 1 चुटकी पिसी हुई काली मिर्च को 1 चम्मच अदरक के रस में मिलाकर इसे थोड़ा गर्म कर लें और इसके बाद इसके साथ आधा चम्मच शहद मिलाकर इस मिश्रण को रात को सोने से पहले धीरे धीरे चाट लें। उसके बाद कुछ खाना पीना नहीं है। ये प्रयोग लगातार 2 दिन करने से ही टॉन्सिल से छुटकारा मिलकर गला ठीक हो जाता है।